गुजरात इंजीनियरिंग वर्क, सारंगपुर अंडर ब्रिज, अहमदाबाद, गुजरात। ये 5 HP डबल पिस्टन मशीन है। 3 HP सिंगल फेस क्रॉम्पटन ग्रिल्स कंपनी की मोटर के साथ 700 पाउंड एयर टैंक पे से इंस्टॉल किया गया है। अभी इसकी टेस्टिंग प्रोसेस चल रही है। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऑर्डर करने के लिए दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करें।